I know we grew up a little too fast. I miss the days that we chill and relax. Where did the time go? It all passed. Now I need to go back. I had no worries, but always had plans. Only thing. हाय गाइज़, कैसे आप सभी को मेरे तरफ से सलाम। तो गाइज़ मैंने बोला था आपको कि मेरा एक दोस्त है जो यामा में काम करता है, तो उसको गियर जो अप डाउन शिफ्टर है ना वो लाने के लिए बोला था। तो आज लेके आया 2 दिन के बाद। तो वो उसको आज चेंज करने वाला हूँ, घर पे चेंज करूँगा। मैं खुद अकेला ही कर लूँगा, कोई बंदा और साथ में है नहीं, मैं अकेला ही हूँ बस। तो चलिए पहले कौन सा सामान चेंज करना है वो आपको बता देता हूँ, उसके बाद अपन चेंज करने का काम शुरू करते हैं। तो चलिए पहले उसे दिखाता हूँ। तो गाइस ये जो है ना ये शिफ्टर, इसको अपने को चेंज करना है। तो सबसे पहले इसका ये जो अंडरवेल है इसे खोलना है मेरे को। उसके बाद ये है ना गियर का शिफ्टर छोटा वाला, इसको खोलना है। उसके बाद ये एलन की बोल्ट ये भी खोलना है, इसको सिर्फ निकालना है। इसको निकालने के बाद जो सामान लगेगा वो इधर में है, ये वाला ये है। एक मिनट निकलता हूँ। ये सामान एकदम नया यामा जेन्युइन पार्ट्स, इसका बिल भी है अपने पास। ये इसके अंदर ये बिल, तो ये बिल ये साइड कर लेता हूँ। ये अपने एलन की बॉक्स और ये कुछ सामान है। और ये कपड़ा मैंने क्यों लेकर आया इधर में ना, इसके अंदर ये है इसमें बहुत गंदगी है। तो पहले उसको साफ़ कर लूँगा क्योंकि उसके अंदर एक बोल्ट है, उसको भी निकालना है और ये उसके बाद सही हो जाएगा। तो चलिए पहले इसे खोल लेता हूँ। गाइस बहुत ही मेहनत के बाद ये खोला। इसको खोलने के लिए ना सावधानी होकर खोलना चाहिए। ये अपने को अभी भी लगेगा, दूसरे वाले में ये नट नहीं है, तो ये अपने को ज़रूरत है इसका। इसको सही से साफ़ करके रख देना है अपने को। सो गाइस इधर में ये जो एलन की है ना, ये इधर में जो ये वाला एलन की लग रहा है, इसको खोलने के पहले 2-3 बार ठोक लेना अच्छे से। ज़्यादा ताकत नहीं, नॉर्मल से ठोक लेना तो आसानी से खुल जाता है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टाइट से लगा हुआ रहता है। सो गाइस अपना ये सब खोलना हो चुका है, अभी सिर्फ फिट करना बाकी है। ये सब कुछ इधर में इसका 3 नट, ये फुटरेस्ट और ये अपना मेन गियर शिफ्टर, तो सब कुछ हो चुका है। अभी लगाने के बाद आपको बताता हूँ। तो गाइस अपना ये हो चुका है, ये नया वाला और ये पुराना वाला। पुराने वाले का हालत देखो एकदम ख़राब हो चुका है, और ये वाला पहले कैसा हुआ था अभी देखो ये एकदम नॉर्मल सा। ये जो इतना है ना ये फ्री फ्लो है, ये मतलब हर में रहेगा, हर एक बाइक में इतना ही रहेगा। तो अभी गियर शिफ्ट करने में बहुत आसान है। तो इसका काम हो चुका, देखो इसका हालत देखो कैसे मुड़ गया। तो अभी इसका काम हो चुका है। तो गाइस अपना ये आज का कोटा ख़त्म हो गया, तो बाइक का पूरा एकदम सही हो गया है। अभी सिर्फ राइड पे निकलने का वक्त है। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा आप बताइए, और बाइक का रिव्यू दीजिए कैसा मैंने लगाया, क्या किया। और इसमें लगाने में करीब मेरे को 1.5 घंटा लगा, ज़्यादा नहीं, 1.5 घंटे में हो गया। अगर आप 2-4 बार देख लेते ना आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए तब तक के लिए बाय।